अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज एक और न्यू वीडियो लाया हूँ आप लोगों के लिए। कनेरी के बच्चों के अभी इनको तैयार किया जा रहा है। ये थोड़ा सा बन चुका है और ये भी तैयार है फुल। ये तीनों नर हैं, ये तैयार नहीं है अभी। ये मादा है, इसको भी तैयार करना पड़ेगा क्योंकि 3 नर हैं इसके। इनमें से कोई एक को पसंद करें इसके लिए